नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे बिल के हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम एक न्यू सिरप के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है जंडू कफ सिरप। तो दोस्तों इसका ब्रांड नेम है जंडू कफ सिरप और इसका जेनेरिक नेम है कफ सिरप। तो चलिए दोस्तों हम इसके यूजेस के बारे में जानते हैं। जंडू कफ सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा बिना डॉक्टर के पर्चे द्वारा मिलने वाली आयुर्वेदिक दवा है। जंडू कफ सिरप की उचित खुराक मरीज की उम्र, लिंग और उसके स्वास्थ्य संबंधी पिछली समस्याओं पर निर्भर करती है। तो चलिए दोस्तों हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में जानते हैं। जंडू कफ सिरप यह एक आयुर्वेदिक दवा है, इसलिए इसके कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।